आम लोगों के हिसाब से हिचकी का कारण बहुत साधारण है। जब आपको कोई याद करता है तो आपको हिचकी आती है, यानी कि कोई दूर बसा व्यक्ति आपको सिर्फ याद करके आपको पीड़ा देता है। ऐसी बेबुनियादी सी बातें सुनकर वैज्ञानिकों का खून खौलता है और वो निकल पड़ते हैं हिचकी आने का सही कारण को समझने। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि साधारण सी हिचकी आखिर क्या होती है और ये क्यों आती है। मैं हूं अश्विन चौहान और आप देख रहे हैं यू कैन डू वंडर्स। इंसान का शरीर गजब का है। लाखों सालों के इवोल्यूशन ने इंसान को एक ऐसा जीव बना दिया है जिसके पास शरीर में कई अलग अलग फंक्शंस हैं। हर फंक्शन की कोई वजह होती है। जैसे खांसी तब चलती है जब गले में कुछ अटक जाए, नींद तब आती है जब आप थक जाते हैं और आपकी बॉडी को आराम की ज़रूरत पड़ती है, और भूख तब लगती है जब आपके शरीर में एनर्जी कम हो जाती है। लेकिन यह सोचने वाली बात है कि आखिर हिचकी क्यों आती है। आपने भी यह महसूस किया होगा कि जब हिचकी आती है तब शरीर एक झटके में ढेर सारी हवा अपने अंदर लेता है। हिचकी लेते वक्त आपका डायफ्राम सिकुड़ जाता है, उसके बाद आपके गले में बसे वोकल कॉर्ड्स एक क्षण के लिए बंद हो जाते हैं। इन दोनों के मेल से हिचकी की आवाज़ आती है। इस सांस को लेते वक्त इंटरकॉस्टल मसल का इस्तेमाल होता है जो हमारी पसलियों और डायफ्राम के बीच में होती है। आमतौर पर हिचकी तब आती है जब आप तेज़ी से कुछ खाते हैं या तेज़ी से कुछ पीते हैं। तब आपकी बॉडी को लगता है कि आपका खाना या पानी अटक सकता है और इसीलिए आपकी बॉडी एकदम से सांस लेती है और तेज़ी से आपके गले का खाना स्टमक तक पहुँचाने की कोशिश करती है। यह फंक्शन एक बचाव का फंक्शन है। आपका शरीर इसलिए हिचकी लेता है क्योंकि तेज़ी से खाना खाने पर उसको लगता है कि आपका खाना गले में अटक सकता है और आपकी जान खतरे में है, और फिर कुछ देर तक हिचकियां आती रहती है। लेकिन हिचकी आने का कारण कोई एक नहीं है। कई बार हिचकियां तब भी आती है जब दिमाग से मसल्स तक जुड़ी नसों में डिस्टरबेंस आ जाता है। इसे कहते हैं डिस्टरबेंस टू द नर्व्स पाथवेज, और इस वजह से हिचकियां तब भी आती है जब आपका वातावरण का तापमान में बदलाव आता है या फिर कोई इमोशनल घटना घटती है। कई बार कुछ बुरी या अच्छी बातों से झटके लगने से भी हिचकियां आना शुरू हो जाती है। आमतौर पर हिचकियां कुछ मिनटों तक रहती है और फिर ठीक हो जाती है, लेकिन कुछ लोगों को परसिस्टेंट हिकअप्स की दिक्कत हो सकती है जिसमें इंसान को 2 दिन से भी ज्यादा हिचकियां आती रहती है। लेकिन यह बहुत रेयर है और हिचकियों से घबराने की कोई जरूरत नहीं। हिचकी आने पर कुछ देर तक सांसों को रोकने से हिचकी जा सकती है। हिचकी से छुटकारा पाने का एक और तरीका यह भी है कि एक पेपर बैग ले लीजिए और उसके अंदर सांस लीजिए। एक बंद पेपर बैग में सांस लेने से आपको कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्यादा मिलेगी, और जब कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स में आता है तब लंग्स के डायफ्राम रिलैक्स हो जाते हैं। इस तरह भी हिचकियों से छुटकारा पाया जा सकता है। आप अगला वीडियो किस पर देखना चाहेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। देखते रहिए यू कैन डू वंडर्स।